क्या आप जानते हैं कि मिर्ची खाने से अचानक हिचकी क्यों आने लगती है? मुझे पता है कि आप नहीं जानते कि मुझे लगता है कि किसी की गर्लफ्रेंड डांस कर रही होती है। चलो इसे छोड़ो, डायरेक्ट मुद्दे पे आओ। दरअसल मिर्ची में कैप्सेसिन नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है जो गले के नसों को इरिटेट करता है और डायफ्राम को बार बार कॉन्ट्रैक्ट करता है। इसी वजह से तुम्हारी गर्लफ्रेंड मजाक कर रहा हूँ, इसी वजह से हिचकी आती है।